हेलो दोस्तों, अरे ये सर को ऐसे क्या हुआ, ये कुछ डांस क्यों दोस्तों कर रहे हैं? दारू पी के पूछ के मत आता हूँ। नाचिए। अरे सर सुनो, और आजकल अरे सर गाड़ियाँ सुनो, बहुत फास्ट आती है। अरे सर सुन लो। दोस्तों ऐसे ओए, नाटक एक भी तो मत पटरियों पे करिए। पी के डांस कर रहे हो, ऊपर से मेरे को थप्पड़ देखो कुछ मारा। चापट अब देख तू, मारिए। अब तू गया बेटा। कभी कुछ हेलो सर, एक बड़े बार रेलवे अक्षर को ट्रैक पे आ जाओ, बुला पंगा हो गया। हाँ भाई क्या हो गया, क्यों बुलाया बड़े है? अरे अक्षर सर की आपका ये आगे। पुलिस ऑफिसर पटरियों पे पी के नाच रहा था। जब मैंने इसको साइड करने की देखो कोशिश की तो दोस्तों इसने आ मेरे को गए। थप्पड़ मार दिया। बोलेंगे अरे नाच रहे छोटे बोले, भाई देखो क्यों बोलेंगे टेंशन बोल ले रहे रहे हैं। यार, आजा सैंडल डांस को लाइक करते हैं। कीजिए, छोटे भाई। कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तमीज भूल गया। अरे सर मेरे कहने का मतलब था आज तो खुशी का माहौल है, आप भी एंजॉय करो। क्या खुशी का माहौल है? पूछ रहा हूँ। हाँ भाई क्या खुशी का माहौल है जो पटरियों पे नाच रहे हैं? अरे सर इसके 30 मिलियन सब्सक्राइबर हो गए। है वही, बताया भी और नहीं। इनके कुछ अरे सर अभी मिलियन हुए फॉलोअर क्या, होने 30 वाले मिलियन इसलिए एक ये सब्सक्राइबर नाच रहे रखता हैं। है। चलो जल्दी से नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दबाओ। और इसके 30 मिलियन कंप्लीट करवाओ।